आप देख रहे हैं आवाज़ इंडिया न्यूज़ यूपी, हर सच आपके सामने। रउआपुर नेवादा, बारिश की वजह से ढही दीवार के नीचे भैंस का लीचर दबा, जिससे गई उसकी जान। 50 से 60 हज़ार रुपये का गरीब का हुआ नुकसान। गरीब परिवार का रो रो कर हुआ बुरा हाल। अब देखना है शासन व प्रशासन की तरफ से गरीब परिवार को कुछ सहायता राशि मिलती है या यूं ही गरीब परिवार का रो रो कर होता रहेगा बुरा हाल।